अगर तुम आसमान में देखो तो लगेगा कि ये हजारों बर्ड्स हैं, पर सच तो ये है कि ये एक सिस्टम है। आसमान में शेप्स बनाते हैं, एक सेकंड के अंदर टूट जाते हैं और दूसरे ही सेकंड फिर से जुड़ जाते हैं, एकदम परफेक्ट टाइमिंग के साथ। ऐसा लगता है कि इनका कोई एक लीडर है या फिर एक ब्रेन है जो इन्हें कंट्रोल कर रहा है। पर सच बात तो ये है कि बर्ड अपने आसपास के 5-6 बर्ड्स को फॉलो करती है और उनके साथ सिंक में चलती है। पूरा स्वॉर्म एक साथ टर्न करता है, एक साथ फ्लो करता है, और जैसे ही इन्हें प्रेडेटर से अटैक फील होता है, ये और फास्ट हो जाते हैं। ये केओस नहीं, ये पैटर्न नेचर का एक हिडन रूल है जो ये बताता है कि कभी कभी इंडिविजुअल्स मिलकर कुछ ऐसा बना देते हैं जो कभी अकेले कोई भी नहीं बना सकता।